फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल डेली व्लॉग एंटरटेनमेंट। तो गाइस, आज मैं आया हूँ अपनी दूसरी अनबॉक्सिंग लेकर। मेरे पास सुबह सुबह ही कॉरियर रिसीव हो गया। ये मैंने मंगवाए हैं पॉपेट। देखते हैं अब इनमें क्या क्या आया है। तो गाइस, ये है मेरे पॉपेट। वाह, गुड। आई एम सुपर एक्साइटेड। गाइस, ये है पॉपेट। ये गाइस एक ये मंगवाया था और एक ये मंगवाया है मॉन्स्टर वाला। एक मिनट, ये ना थोड़ा उल्टे साइड से है। यूट्यूब पे काफ़ी ट्रेंड चल रहा था तो मैंने भी कहा मैं भी मंगवा के देखता हूँ। ये मेरे को पड़े हैं 150 का पर ईच पड़ा है, काफ़ी बढ़िया है। मैंने एक और दो ऑर्डर करूँगा मैं, अच्छे लगे मुझे। जब मेरे पास इनकी काफ़ी सारी कलेक्शन हो जाएगी फिर मैं आपको पूरी वीडियो बना के दिखाऊँगा। तो गाइस, फ़िलहाल के लिए अभी यही आए थे। पैकेजिंग मुझे ठीक लगी तो ये दो पॉपेट्स मंगवाए थे। सुबह सुबह ही रिसीव हो गया, अभी मैं नहाया भी नहीं। तो guys, till then do like, share and comment to my YouTube channel which is daily vlog entertainment.